बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज रात से बुध 31 जुलाई और आने वाले मज़ीद 10 से 12 रोज़ के दौरान भी मुल्क भर में जारी रहने वाली शदीद मानसून बारिशों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी कर दें, बहुत शुक्रिया। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून बारिशों के सिलसिले जारी हैं। पिछले 24 घंटों में सबसे ज़्यादा बारिश रावलपिंडी में 81, चिराट 88, टोबा टेकसिंग 64, इस्लामाबाद 60, जबकि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में 40 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश रिकॉर्ड हो चुकी है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात से बुध 31 जुलाई और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान भी कश्मीर के बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के तूफ़ान तश्कील पाने और बारिश का इम्कान, जबकि मुख्तलिफ इलाकों में 50 से 100 मिलीमीटर तक शदीद बारिश का इम्कान भी होगा, जिसकी वजह से मुख्तलिफ बालाई, पहाड़ी और नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग, लैंड स्लाइडिंग और सैलाबी सूरत हाल का खतरा है। नाज़रीन, नोट फरमा लें कि मानसून बारिशों का ये सिलसिला 10 से 12 रोज़ तक वक्फे के साथ मुल्क भर में जारी रहेगा। इस दौरान उन तमाम इलाकों में भी इंशाअल्लाह मूसलाधार बारिशें देखने को मिलेंगी जो अभी तक बारिश से महरूम हैं। रिपोर्ट के मुताबिक 1, 2, 3, 4 और 5 अगस्त के दौरान मुल्क भर में मानसून बारिशों की शिदत और फैलाव में शदीद तरीन इजाफा होगा और इस दौरान कराची तक खैबर कश्मीर मुल्क भर में जगह जगह पर कहीं 50 से 100 मिलीमीटर, कहीं 100 से 200 मिलीमीटर और बाज़ इलाकों में तो बारिश की कुल मिकदार 200 से 400 मिलीमीटर तक पहुँचने के बायस सैलाबी सूरत हाल का खतरा भी होगा। तमाम सूबों, इलाकों और शहरों के मौसम पर तफसीली बात की जाए, जहाँ बारिश का इम्कान है तो आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान कश्मीर के बल्तिस्तान, पिशावर, बनूकोहाट, डेरा इस्माइल खान, मरदान, सबाबी, हरीपुर, नौशहरा, दीर, चित्राल, सवात समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में कोयटा, सिब्बी, कोहलू, जोब, बारखां, डेरा बुगटी, खुजदार, नसीराबाद, जाफराबाद, झलमक्सी, तुरबत, पंजगूर, कैच, आवारान, गवादर, लसबेला, पसनी समेत बलूचिस्तान के ज़्यादातर इलाकों में, जबकि कराची, हैदराबाद, बदीन, ठट्ठा, थरपारकर, उमरकोट, इस्लामकोट, सांगड़, मीरपुर खास, नवाबशाह, सखर, लाड़काना, जैकबाबाद समेत सुबह सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झहलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हफ्साबाद, मियाँ वाली, फैसलाबाद, सरगोदा, ओकाड़ा, पाकपतन, मेलसी, बिहाड़ी, साहिवाल, बहावल नगर, मुल्तान, लिया, भक्कर, डीजी खान और बहावलपुर डिवीजन समेत सुबह पंजाब के मुख्तलिफ बालाई, वस्ती, मशरकी और जनूबी इलाकों में भी गरज चमक तेज़ हवाओं के साथ बारिश और बहुत सारे इलाकों में मूसलाधार बारिश का इम्कान भी है। मतलब अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।